मुझे नहीं चाहिए ऐसा घटिया गिफ्ट। दोस्तों ये मैडम अपने ऑफिस जा रही होती हैं, तभी ये वॉचमैन इनको एक बर्थडे विश कर देता है और फिर कहता है कि मैडम आप रुको, आपके लिए मैं एक छोटा सा गिफ्ट लाया हूँ। और कहता है कि ये गिफ्ट मैंने अकेले नहीं लिया, मेरी बहन ने भी साथ दिया है मेरा। तभी ये मैडम कहती हैं कि इसकी क्या ज़रूरत थी। फिर ये वॉचमैन कहता है कि मैं आपको अपनी बड़ी बहन मानता हूँ, इसलिए आपके लिए गिफ्ट लाया हूँ। ये बात सुनकर ये मैडम गिफ्ट ले लेती हैं और चली जाती हैं वहाँ से। और फिर जाते जाते सोचती हैं कि ये साला गरीब मुझे गिफ्ट देगा, और ऐसे करके इस गिफ्ट को फेंक देती हैं और वहाँ से चली जाती हैं।